ଆଜିର ଏହି ପ୍ରେସ୍ କନଫରେନ୍ସରେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରାଜ୍ୟ ମହିଳା ମୋର୍ଚ୍ଚାର ଲଢ଼ୁଆ ସଭାନେତ୍ରୀ ମାନନୀୟା ଶ୍ରୀମତୀ ସ୍ମୃତି ପଟ୍ଟନାୟକ ମହୋଦୟ ଅଛନ୍ତି। ଆଜିର ଏ ପ୍ରେସ୍ କନଫରେନ୍ସ ଡାକିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଦିନକୁ ଦିନ ମହିଳାମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ହିଂସା ଅତ୍ୟାଚାର ଦୁଷ୍କର୍ମ ଗଣଦୁଷ୍କର୍ମ ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅକଥନୀୟ ଅତ୍ୟାଚାର ବଢ଼ିବାରେ ଚାଲିଛି। ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର କଥା ଯେ ଆଜି ମହିଳାମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଯେଉଁ ହିଂସା ଘଟୁଛି ସେ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଓଡ଼ିଶା ସାରା ଭାରତବର୍ଷରେ ଏକ ନମ୍ବର ରାଜ୍ୟ ହୋଇଛି। ଆପଣମାନେ ଦେଖି ଆସୁଛନ୍ତି ଯେ ଏଠି ରାଜ୍ୟରେ କୌଣସି ଜାଗାରେ କୌଣସି କ୍ଷେତ୍ରରେ ମହିଳା ଆଉ ସୁରକ୍ଷିତ ମନେ କରୁନାହାନ୍ତି ନିଜକୁ। ଆପଣଙ୍କର ମନେଥିବ ଯେ କିଛିଦିନ ତଳେ ବୀରମିତ୍ରପୁରରେ ପୋଲିସର ସମ୍ପୃକ୍ତି ହେଉ କି ମାଲକାନଗିରିରେ ପୋଲିସର ସମ୍ପୃକ୍ତି ହେଉ, ସବୁବେଳେ ପୋଲିସର ମନୋଭାବ ଏବଂ ଉଦାସୀନତା ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି। ସବୁଠୁ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର କଥା ହେଉଛି ଯେ ଏଠି ସରକାର ଆଉ ପ୍ରଶାସନିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଭିତରେ ଯେଉଁ ମଧୁଚନ୍ଦ୍ରିକା ଅଛି ସେ ଭିତରେ ମହିଳାଟିଏ ବଳି ପଡ଼ୁଛି। ଏଭଳି ଏକ ଘଟଣା ଭଦ୍ରକ ଜିଲ୍ଲାର ଚାନ୍ଦବାଲି ଥାନା ଅନ୍ତର୍ଗତ ଉତୁକୁଡ଼ା ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଏକ ଅଭାବନୀୟ ଘଟଣା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସେଠି କିଛି ମହିଳାଙ୍କ ଉପରେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର ଗୁଣ୍ଡାମାନେ ହିଂସାତ୍ମକ ଆକ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆଇଆଇସିଙ୍କ ନିରବତା, ଏସ୍ପିଙ୍କର ଉଦାସୀନତା ମନୋଭାବ, ଇଏ ସବୁଗୁଡ଼ିକ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଯାଉଛି। ଏହି ଘଟଣା ଯେତେବେଳେ ଆମ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଲା ସେତେବେଳେ ଗତ 10 ତାରିଖ ଦିନ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରାଜ୍ୟ ମହିଳା ମୋର୍ଚ୍ଚା ସଭାନେତ୍ରୀ ଶ୍ରୀମତୀ ସ୍ମୃତି ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ଏକ ଫ୍ୟାକ୍ଟ ଫାଇଣ୍ଡିଂ ଟିମ୍ ଗଠନ କରି ଆମେ ସେ ଜାଗାକୁ ଯାଇଥିଲୁ। ସେ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚି ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଘଟଣା ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଲୁ ବା ସର୍ଜମିନ୍ ତଦନ୍ତରେ ଯାଇଥିବା ଟିମ୍ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଘଟଣାକୁ ସେଠି ଉପଲବ୍ଧି କଲେ ସେ ଘଟଣା ସମ୍ପର୍କରେ ଆପଣଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଶ୍ରୀମତୀ ପଟ୍ଟନାୟକ ପୁଙ୍ଖାନୁପୁଙ୍ଖ ଭାବରେ ରଖିବେ। ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଶ୍ରୀମତୀ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କୁ ଏ ବିଷୟରେ ସବିଶେଷ ବିବରଣୀ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବା ପାଇଁ। ସବୁ ପ୍ରକାରର ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ପରେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲୁ କି ସରକାରଙ୍କର ନିଦ ଭାଙ୍ଗୁନି, ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ ତାଙ୍କୁ ଜାଗ୍ରତ କରିବା ପାଇଁ। ସେ ଚେଷ୍ଟାରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ସରଜମିନ ତଦନ୍ତର ଯାହା ଆମେ ଆଖିରେ ଦେଖିକି ଆସିଛୁ, ଯାହା ଅନୁଭବ ନେଇକି ଆସିଛୁ, ତାହା ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ରଖିବାକୁ ଯାଉଛୁ। ଦୀର୍ଘ ସମୟ ଧରି ଚାନ୍ଦବାଲି ଅଞ୍ଚଳରେ ଏକ ରାଜନୈତିକ ହିଂସାକାଣ୍ଡ ଚାଲିକି ଆସୁଛି ବୋଲି ଆମ ପାଖରେ ଯେତେବେଳେ ଖବର ପହଞ୍ଚିଲା ଆମେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ ଗୋଟିଏ ଟିମ୍ ଗଠନ କରି ଭଦ୍ରକ ଚାନ୍ଦବାଲି ଅଞ୍ଚଳରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲୁ। ସେ ଟିମ୍ରେ ରାଜ୍ୟର ମୁଖପାତ୍ର ସୋନାଲି ସାହୁ ମହୋଦୟା ଥିଲେ ଏବଂ ସେ ଟିମ୍ରେ ଭଦ୍ରକର ବରିଷ୍ଠ ନେତା ବଦ୍ରିନାରାୟଣ ଧଳ ଥିଲେ ଏବଂ ସାଂସଦ ଲଢ଼ିଥିବା ପ୍ରାର୍ଥୀ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସେଠୀ ମହାଶୟ ଥିଲେ, ଜିଲ୍ଲା ସଭାନେତ୍ରୀ ମନସ୍ମିତା ଖୁଣ୍ଟିଆ ମହାଶୟ ଥିଲେ, ତା ସହିତ ଦଳୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା ଏବଂ ଦଳର ସଭାପତି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ହେମନ୍ତ ନନ୍ଦ ବି ଆମ ସହିତ ଥିଲେ। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଯାତ୍ରା ଆମର ଆରମ୍ଭ କଲୁ, ଆମେ ଚାନ୍ଦବାଲି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଯେତେବେଳେ ପଶିବାକୁ ଲାଗିଲୁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ପଞ୍ଚାୟତରେ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଶତାଧିକ ମହିଳା ଏକାଠି ହୋଇ ନିଜର ଗ୍ରିଭାନ୍ସ ଆମ ପାଖରେ ରଖିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ, ଯେଉଁ ଗ୍ରିଭାନ୍ସର କେବଳ ଆମେ କଥା ଶୁଣିକି ଆସିନୁ, ଏଠି ତାଙ୍କର କାଗଜ ମଧ୍ୟ ଆମ ପାଖରେ ଅଛି। ବିଭିନ୍ନ ବିଷୟବସ୍ତୁକୁ ନେଇ ସେମାନେ ରାଜନୈତିକ ଚାପରେ ଆସି
विजु जनता दलर कर्मी भावे व्यवहार करुवार लिखित अभियोग आम पाखे पहुँचला एवं आम जत ये कथा को देखी देखी रास्तारे जाना जो गाँ पे आम जाऊ पंचायत पे आम जाऊ उत्तुकुड़ा पंचायतर बुर्जाल गाँ आम से गाँव में जोबले जा पहुँचल से गाँव में आम देखल शताधिक महिला एकत्रित होती आम अपेक्षार अच्छा किंतु गोटे जिनस आम से लक्ष्य कलु से गाँ संपूर्ण पुरुष शून्य हो जा गाँव में गोटे भी पुरुष देखा मिलूना प्रत्येक महिला तांकर व्यक्तिगत भाव में आम पाखे कथा रखिले एवं खाली कथा रखि ना से समस्त कथार तथ्य मध्य आम नहीं आसीचु जहाँ वीडियो हिसाब से आम पाखे अच्छी कहार बाड़ी हाथ भांगी क्या शबल एवं भुजाली आक्रमण कराई क्या गर्भवती अवस्था रे गोईठा मरा जाए कि ना प्री मैच्योर डेलीवरी रा नमूना आम देखिकी आसल केवल एत नुह विजु जनता दल गुंडा भली काम करथुवा कर्मी माने अबाध प्रवेश करी घर को शबल घर कबाट भांगिबा एवं शबल झरका भांगिबा पाइखाना घर छात को भांगिबा घर चाल भिड़ीना घर को बेघर करवा घर आजबेस्टस भांगा भाई आम से गाँव दृश्य देखिकी आस जो दिन आम पाखे कथा रखिले एक कोकुआ भयर भय से मनरे सृष्टि होता से मैंने बड़ दुख विवश अवस्था कहते आपण आज गलापर आम को रात रखेदेवे ये आम पचारू जे आप आईआईसी पाखे पहुँचना एफआईआर दे से माने कहिले जे आम आईआईसी पाखे पहुँची एफआईआर देलु एवं एफआईआर को आईआईसी ग्रहण करवा बदल आम को धक्का मारी मोबाइल छड़े एवं जो अशोभन अश्राव्य भाषा गाली गुलज कर आम को सेठू धक्का मारिकिना थाना भितर काढ़ अभियोग कले विगत अनेक दिन धरिकिना यह कार्य चलुवा हेतु दलर वरिष्ठ नेता मनमोहन सामल एवं विधायक दल नेता श्रीयुक्त विष्णु सेठी महोदय अभिमन्यु सेठी महाशय दलर सभापति हेमंत नंद ये समस्ते मिसी एसपी को भेटा को जाते एसपी को भेटा आ मध्य बोधे दस दिन हबणी किंतु एसपी ए कथा कौन सी आज जाए हस्तक्षेप लक्षण होना आम जिते पचारू साधारण जनता को जे तुम्हें आईआईसी को जिते भेट आईआईसी कौन कहले आईआईसी जहाँ कार्यकलाप आम लक्ष्य कलु से एक रकम आईआईसी विजु जनता दल एजेंट हिसाब से कम कर दलय आधार भित्तिक सेठी से लोकं को अनुकंपा भावे ग्रहण करुचंदी कौटी ना कौटी एठी आमे कथा को दृढ़ीभूत करुचु जे विधायक स्थानीय विधायक श्रीजुक्त व्यमकेश राय छत्र छाया तले रही आईआईसी श्रीमती प्रज्ञा महांती तांकर जे बाहुबली कार्यकलाप देखौचंदी जहाँ से अंचल को गले एक तालिबान शासन लक्षण आम को देखागला तालिबानी शासन को दमन करने का आम जिते चेष्टा करा सफल होना बोली आज एक प्रेस आम डाक आपण मान आगे ये कथा रखा चाहूँ आप जानते ये सब जिनस बुलिकिना आम जो देखु ये विभाग सीधा सीधा भाव गृह विभाग सांगे संपर्कित गृह विभाग अंडर में आसुवा हेतु आम मनरे एक प्रश्न उंकी मारुची बारंबार पुलिस जनित घटना बारंबार पुलिस द्वारा घटना घटुवा बेले मुख्यमंत्री नीरव कहीं आज ये प्रश्नर उत्तर देवार समय आसी
ये प्रश्न आम पचार चाहू जे तुम्हें जदि स्वच्छ तुम न्याय जदि स्वच्छ तुम नियम जदि स्वच्छ ताले तुम्हें स्पष्टीकरण करवा स्वच्छता रहा दरकार आम भावुँ दलिया आधार रे विजु जनता दल कर्मी मानू आईआईसी विशेष भाव अनुकंपा रोचे मूल आधार किसी ना ग्राम भितर दलय भित्तिक चिंताधारा ये विजु जनता दल ये भारतीय जनता पार्टी ये भावना सृष्टि करे कि एक पकुआ भय सृष्टि करने का माड़गोल कर 57 जन लोक बीजेडी थिला बेले भारतीय जनता पार्टी लोकों विषय 21 जन बाबद जोबले तथ्य जा 57 जन जाक आईआईसी तांकर कोहल मनोभाव देखे कि आज जाए क्या भी अरेस्ट करनला बेले विजु जनता दल भारतीय जनता पार्टी 21 जन को अरेस्ट करना फॉरवर्ड करना से रखिंट राजनैतिक हिंसा जेतु गत पंचायत निर्वाचन में से पंचायत भोट संख्या आम आड़क अधिका आसीबू ये विधायकों सीधा सीधा प्ररोचन काम एवं आईआईसी से विधायकों हाथ बारिश साजिकिना आमर कार्यकर्ता एवं तादर साधारण जनता को मध्य से हैरान हरकत करने को चिंता कर करुछंती चिंता करूना हैरान हरकत करुछंती ये कथा को आमे एसपी पाख को नेलु एसपी निरापत्ता अच्छा वर्तमान आमे ये करप्टेड लेडी आईआईसी को आमे अनुरोध करने को चाहूँ मुख्यमंत्री को जे तांकु तुरंत सस्पेंड करा जाऊ तांको कार्यरु निलंबन करा जाऊ कारण ए भली कार्यकलाप करुवा जे साधारण जनता जे न्याय देवाई आईन देवाई जे बसी से भली व्यक्ति जोबले गोटे दलय आधार रे काम करने को आरंभ करय पाइबु क्योंठ बोली साधारण ग्रामवासी एवं पंचायतवासी प्रश्न उठू आपण मैने एक कथा को पुंगानुपुंख भाव तदंत करें अनुरोध कर गाँ संपूर्ण पुरुष शून्य हो जा खोजी खोजी जी जो से गाँव अच्छा बाहर जो भी अच्छा अरेस्ट करा पंचायत निर्वाचन को आधार कर दीर्घ दिन धरिका ये चलिकी आसूला बर्तमान प्रादुर्भाव बहु मात्रा रे बढ़ी जाइए आम को आम बाटे गला बेलू आम को गोटे महिला देखा जहाँ कान छिंडे कान फुल नहीं जा सारा शरीर तर सेमाने क्षताक्त करी भी आम तार भी वीडियो वीडियो फुटेज आम सहित तो नहीं कि आसीचु से जहाँ कौन से कथा को नहीं कि आसीचु थाना को अभियोग किंतु थाना आईआईसी अभियोग को ग्रहण न करना पलटा दुर्व्यवहार दे खराब भाषा गाड़ी दौरान जो भाषा आपण मान पाखे आम रखा सक्षम नुह तीन वर्ष है तीन वर्ष धरिका चली धीरे धीरे जोबले गाँव रु पुरुष शून्य हो गले महिला मैंने एकाठी एकुटिया होगला से मानक आहरी सुविधा होती हैरान करने का एवं खाली से नुह आईआईसी सबुठ बड़ प्रश्नवाची आस आईआईसी विषय आम एक भी ए तथ्य भी आम पाखे आँची आईआईसी विभिन्न अनैतिक उपाय से अर्थ रोजगार करना दलय पांठि को दौंती बर्तमान सुधा से गाँव में हरहारी 70-80 जन पुरुष नहाँ लुचिंट बाध्य माड़ भय सारा ओडिशा रे खेली है रही कार कौट के बंधु परिवार रही बुरुजल बुरुजाल उत्तुकुड़ा पंचायत बुरुजाल ग्राम बुरुजाल आमर एटी आउ गोटे प्रश्न जे जेते बेले
मुख्यमंत्री खोद कहते प्रत्येक थाना रे महिला और शिशु डेस्क अच्छी ये थाना रे आज जाए कहीं से डेस्क तैयारी होना कहीं ये महिला अत्याचारित हो चांदबली थाना ना ये ही हूँ मो सरकार ज्वलंत नमूना ये ही मो सरकार पाउथिबा न्याय नमूना एटी महिला मिलुथिबा अधिकार नमूना मो आगुरु दलर प्रवक्ता कहले आपंग पाखरे जे काहीकि ये बारंबार पुलिस उपरे प्रश्न आसुची से मालकानगिरी कथा हो से वीरमित्रपुर कथा हो कि आज से चांदवाली घटना हो आज ये एक बड़ा प्रश्न हो आम जी ठिया आज नवीन बाबू से ठिया आज सी निज सुशासन प्रमाण देवार समय आम भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा तरफ आह्वान दूचु जे सी प्रमाण दिंतु जे ये मो सरकार रे चलुवा सरकार बोली आज आम प्रेस कलु देख प्रथम दलर जिला स्तर जो मैंने नेता से मैंने जाकिना तार तदंत करके आसी एसपी को भेटिकिना गत 5 तारीख दिन से मैंने गोटे स्मारक पत्र पुणी आम 10 रे गलु आम अनुधान कलु आम 10 रु आसिकना आज आप 13 प्रेस करुचु एवं आउ 48 घंटार आम समय दूचु जदि एसपी कार्यानुष्ठान ठीक भावे निसपी जदि मौन व्रत भांगती ताहले आम आउ कौन करवा दरकार बोली मु भावुनी जदि एसपी एथिरे कौन मंतव्य टिप्पणी न दिंती ताहले ये कथा सीधा सीधा महिला मानवाधिकार क्षुण होती तेना आम ए कथा को पुणी गोटे कमिटी गठन करी आमे मानवाधिकार को भेटिबा पे योजना करिब नहीं तादरे साधारण जनता भी भोगुचंती आपंकर रेशन जिनस आनिबा पे ए जो आपंकर कोरोना कोविड पीरियड रे जो चाउल डाली सप्लाई पे समान को आनिबा को दबा को से जगह को जिबा को दिया गलानी जे जाईचंती तांको बाडैचंती सेने माड़ खाई से जगार फेरी आसी जो कारण हेतु केवल जे दलिया आधार भित्तिक हूँ से कथा नुह से पूरा गाँटा एवं चांदवाली संपूर्ण पंचायत रे से अफेक्ट करने को चिंता करजर एक गुंडाराज सृष्टि करने को चिंता करो गुंडाराज रे सक्रिय भावे सहित सहयोग कर लोकल आई आई सी प्रज्ञा महांती